देखो देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर ट्रॉली कहाँ जा रहा है। ओहो बच्चों, ये क्या ट्रैक्टर ट्रॉली के आगे मिट्टी के अंदर दिख रहा है बच्चों। चलो हम इसको बाहर निकालते हैं बच्चों। ये क्या हो सकता है इधर मिट्टी में। ओ बच्चों देखो, ये तो ट्रक का पीछे वाला पार्ट है। ओहो बच्चों, ट्रक का आगे वाला पार्ट को हमें ढूंढना पड़ेगा। चलो बच्चों, हम इसको साथ में ले लेते हैं और फिर हम ट्रक का आगे वाला भाग भी ढूंढ कर निकालेंगे। चलो इसमें हम ट्रॉली के अंदर रख देते हैं। चलो चलो फटाफट ढूंढ कर निकालते। अरे बाप रे बच्चों, ये क्या हो गया। ट्रैक्टर का इधर एक्सीडेंट हो गया है बच्चों। ओहो, इसके तो सारे टायर बिखरे हुए पड़े हैं। चलो हम इसको फटाफट फिट कर देते हैं बच्चों। ट्रॉली के भी टायर बिखरे हुए पड़े हैं और फिर हमें ट्रक का आगे वाला भाग ढूंढ कर निकालना है बच्चों। वो चलो जल्दी जल्दी, चलो अब की बार ट्रॉली के टायर भी फिट कर देते हैं बच्चों। वो देखो, ट्रॉली के टायर भी टूट गए। ये किस वजह से हमारा ट्रैक्टर पलटी खा गया था, चलो देखते हैं। ओहो बच्चों, इस वजह से हमारा ट्रैक्टर पलटी खा गया था। ये क्या है इस मिट्टी के अंदर इधर। ओहो बच्चों, ये तो केबल है। वो बेचारा केबल मिट्टी में था, इसलिए टकरा कर हमारा ट्रैक्टर पलटी खा गया। चलो हम चलते हैं जल्दी जल्दी। ओ ये क्या, हेलीकॉप्टर इधर तो बिखरा हुआ पड़ा है बच्चों। ओ ये क्या हो गया हेलीकॉप्टर के साथ। लगता है हेलीकॉप्टर उड़ते उड़ते नीचे गिर गया। लगता है एक्सीडेंट हो गया हेलीकॉप्टर का। चलो इसके पंख हम ठीक कर देते हैं बच्चों। ओह ये पिन है ऊपर वाले, चलो इस पंख के ऊपर लगा देते हैं। ओ बच्चों देखो, हेलीकॉप्टर तो ठीक हो गया। कितना अच्छी तरह से हमने रिपेयरिंग कर दिया। चलो चलते हैं आगे, हमारे ट्रक के आगे वाले भाग को ढूंढना है। अरे बाप रे बच्चों, ये देखो, वो ट्रेन के टक्कर लगा दी ट्रैक्टरों ने तो। अरे बाप रे, ये देखो ट्रेन के इंजन को तो तोड़ दिया बच्चों। वो ट्रेन की पटरी दोनों टायरों के बीच में आ गई। ओह ये क्या हो गया बच्चों। चलो बच्चों, हम इस ट्रेन को साइड में कर देते हैं, फिर चलते हैं हमारे ट्रक को आगे वाला भाग ढूंढने। कहाँ मिलेगा हमें ट्रक। चलो जल्दी जल्दी चलते हैं। अरे बाप रे, ये क्या, इस जीप का तो एक्सीडेंट हो गया। अरे बाप रे, ये तो देखो ड्राइवर भाई तो इस जीप के नीचे आ गए हैं। चलो इसको, अरे बाप रे बच्चों, इसका तो एक हाथ टूट गया। वो बुरी तरह से एक्सीडेंट हुआ है इधर तो बच्चों। ये देखो, इस जीप के तो चारों टायर टूटे हुए हैं। चलो हम इसको जल्दी जल्दी फिट कर देते हैं बच्चों। देखो देखो बच्चों, ड्राइवर भाई का भी एक्सीडेंट हो गया। अरे बाप रे, ये क्या हो गया था बच्चों इधर। चलो हम इस जीप को सीधा कर देते हैं। अरे बाप रे, देखो बच्चों, इसका तो आगे वाला एक हाथ टूट गया बच्चों। ओहो, चलो इसको जल्दी जल्दी चलते हैं ट्रैक्टर को लेके हम तो। अरे बाप रे, देखो बच्चों, यहाँ तो कितने सारे व्हील हैं। ओहो, बड़े छोटे कितने सारे व्हील है इधर तो। वो देखो बच्चों, ये तो ट्रैक्टर का पीछे वाला व्हील दिख रहा है बच्चों। ओहो, ये दोनों की जोड़ी है। वो बच्चों, ये ट्रैक्टर का आगे वाला व्हील है। ओहो वाह, कितना मस्त है। वो बच्चों ये देखो, ये लगता है ट्रॉली का टायर है। वो ये तो ट्रक का लग रहा है। ग्रीन कलर कितना छोटा है। चलो हम आगे चलते हैं, हमारे ट्रक का आगे वाला भाग खोजने चलना है। अरे बाप रे बच्चों, इधर देखो, ये क्या हो गया। ओहो बच्चों, ये देखो, थार के तो चारों टायर टूटे हुए हैं। ओ ये जॉन डियर ट्रैक्टर के भी टायर टूटे हुए हैं। वो इन दोनों का लगता है एक्सीडेंट हो गया है बच्चों। चलो इस थार के टायरों को जोड़ते हैं हम। चलो इन दोनों टायरों को थार के जोड़ देते हैं। सामने वाले टायर को भी फिट कर देते हैं। ओ देखो बच्चों, ये टायर हो गया फिट। चलो इसके पीछे वाले सामने वाले टायर को भी जोड़ देते हैं। ये देखो कितने मस्त टायर है इस थार के तो। ओह वाह, कितना मस्त थार है, रेड कलर। चलो इस जॉन डीरे ट्रैक्टर के भी जोड़ देते हैं टायर को बच्चों। देखो देखो बच्चों, इस जॉन डीरे ट्रैक्टर के टायर को भी हमने जोड़ दिया। वो कितना बुरी तरह से इन दोनों का एक्सीडेंट हो गया बच्चों। चलो हम चलते हैं हमारे ट्रक को ढूंढने।
चलो चलो ट्रैक्टर जल्दी जल्दी। ओहो बच्चों, इधर देखो ये जेसीबी है और ये किसको बाहर निकालने की कोशिश कर रही है जेसीबी तो। चलो हम इसकी मदद करते हैं। ओहो, ये मिट्टी में क्या दबा हुआ पड़ा है। चलो हम इसकी मदद करते हैं और इसको हम बाहर निकालने में इसकी मदद करते हैं। अरे ये तो ढोलक वाले भैया हैं, कितना अच्छा ढोलक बजा रहे हो। वाओ, चलो हम चलते हैं, तुम ढोलक बजा दे रहो इधर। ओहो बच्चों, ये देखो ये क्या है मिट्टी के अंदर। वो बच्चों, ये तो हेलीकॉप्टर है। और बाप रे, इस हेलीकॉप्टर का बच्चों पंखा है। चलो हम इसको साथ में लेते हैं और इस पंख को भी ढूंढ कर निकालेंगे हेलीकॉप्टर के। अभी बच्चों हमारे पास दो दो हो गए, ट्रक और हेलीकॉप्टर के पंख को ढूंढ कर निकालना है। ओ बच्चों, ये देखो मिट्टी के अंदर एक और हमारे सामने क्या आ गया। अरे बाप रे बच्चों, देखो ऑटो रिक्शा है बच्चों ये तो। अरे बाप रे बच्चों, देखो इस ऑटो रिक्शा का टायर कहाँ गायब हो गया। ओ ये रहा, चलो इस ऑटो रिक्शा के टायर को हम जल्दी जल्दी फिट कर देते हैं बच्चों। ओहो, ओ इधर एक और है। ओ ये क्या हो सकता है बच्चों। ओहो, इसको भी हमें बाहर निकालते हैं बच्चों। इधर ये क्या हो सकता है मिट्टी के अंदर। ओहो बच्चों, देखो ये तो हाथी का बच्चा है। देखो कितना मस्त है, इसको भी साइड में करते हैं, हम जल्दी जल्दी चलते हैं। हमारे इस ट्रक को ढूंढना है और इस हेलीकॉप्टर के पंख को। चलो चलो। ओहो बच्चों, ये देखो। अरे बाप रे, ये क्या आ गया इसके आगे। ओ देखो देखो बच्चों, ये क्या है। वो बेबी इसकी किसकी निगरानी कर रहा है इधर। ओह, इधर मिट्टी के अंदर कुछ है, इसके ऊपर बेबी निगरानी कर रहा है। चलो बेबी तुम नीचे आ जाओ, मैं इसको बाहर निकालता हूँ। ये क्या हो सकता है हमारे रास्ते के अंदर। बेबी का कोई लगता है कीमती सामान इस मिट्टी में दबा हुआ है। चलो हम इसको जल्दी जल्दी बाहर निकालते हैं बच्चों। ओहो, ये क्या हो सकता है मिट्टी के अंदर। बच्चों ये देखो बेबी का हाउस। वाओ, कितना मस्त हाउस है बेबी का ये तो। चलो हम इसको साइड में कर देते हैं, क्योंकि हमें आगे भी जाना है। ओहो, चलो बेबी तुम्हारा हाउस मिल गया। चलो हम जल्दी जल्दी चलते हैं आगे। ओहो, अरे बाप रे बच्चों, ये क्या लगता है। ये ट्रक हो सकता है बच्चों। देखो इसके टायर भी लगे हुए, 1 2 3 4 5 6 टायर लगे हुए बच्चों। चलो इसको जल्दी जल्दी बाहर निकाल लो, हमें देखना है इधर क्या हो सकता है बच्चों। हो बच्चों, ये रहा ट्रक। वाह बच्चों, हमें आखिर में ट्रक मिल ही गया। देखो देखो, आगे वाला भाग ट्रक का मिल गया हमें। चलो हम इस ट्रक का जॉइंट कर देते हैं। देखो देखो बच्चों, हमें इसका पार्ट मिल गया। चलो देखो कितनी अच्छी तरह से ड्रोलिंग कर रहा है ये। वाह बच्चों, चलो इसको जाने दो ट्रक को। और अभी ये हेलीकॉप्टर के पंख को ढूंढना है। ओह देखो देखो बच्चों, इस हेलीकॉप्टर के पंख तो ट्रैक्टर के आगे हैं। ये देखो ट्रक के बाजू में ही पड़ा था ये हेलीकॉप्टर का पंख। ओहो, चलो इसको हेलीकॉप्टर को नीचे लाते हैं और फिट कर देते हैं। चलो इस पंख को हेलीकॉप्टर के ऊपर फिट कर देते हैं, फिर उड़ाकर देखते हैं क्या उड़ पाता है या नहीं। वाह बच्चों, देखो कितना मस्त काम कर रहा है पंख। चलो इसको उड़ाते हैं। ओहो देखो बच्चों, उड़ गया ये तो हेलीकॉप्टर हवा में। ओहो, चलो इस ट्रैक्टर के अंदर मिट्टी भर के लेके चलते हैं। चलो ट्रॉली के अंदर मिट्टी भर लेते हैं और फिर लेके चलते हैं हमारे घर पे। देखो बच्चों, हमारे चैनल सब्सक्राइब